टू का एग्जॉस्ट का साउंड सुनो गाइस, मस्त साउंड है यार, लाउड है। बाप रे बाप, कितना साउंड लाउड है भाई, लाउड लाउड। इसे मैं पहली बार सामने से देख रहा हूँ, कितना लुक देखो, मस्त लुक है, खतरनाक लुक लग रहा है इसका। और 35 लाख भाई इसका प्राइस है। हमारा पहली बार यहाँ पे आया नहीं, अगली बार भी आया था, तो बहुत लाउड है भाई। हे गाइस व्हाट्स अप, कैसे हो आप सब? वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। तो आज के ब्लॉग में आप सबका स्वागत है। तो मैं फिर से आ चुका अपने न्यू ब्लॉग लेके, ठीक है। चलो गाइस फिर यहाँ से निंजा देखने के जाते हैं हम लोग, निंजा के वहाँ पे, और हम लोग आए बाइक से आए यहाँ पे, ठीक है। तो अभी चलो मतलब निंजा देखने जाते हैं हम लोग, और रानी भाई हमारे साथ आया, तो रानी भाई को चलते वहाँ, ठीक है। चलो गाइस लेट्स सी। तो ये रहा फूड प्लेज़ा एक्सप्रेस, तो यहाँ पे पहुँच चुके हम लोग। और चलो अभी बाइक को पार्किंग करते हैं, कुछ साइड में रखते हैं, देखते हैं कहाँ पार्किंग मिलेगा। हमारी तो इस जगह पे रखते हैं भाई, चलो फिर रख देते भाई से। सो गाइस फिर से हमारा शुरू हो गया यहाँ पे ब्लॉगिंग, ठीक है। तो देखो फास्ट, और यहाँ पे तो आज मतलब ज़्यादा नहीं आया, तो मतलब जो भी आया है तो यहाँ पे कम, तो आप देख सकते हो पूरा। ठीक है, और मैं तो पहली बार यहाँ पे आया नहीं, अगली बार भी आया था, तो बहुत लाउड है भाई, बहुत लाउड है। और पहली बार नहीं, मेरे साथ इधर वानी भाई आए, ठीक है। वानी भाई आए, वानी भाई देख भाई निंजा सामने से, तो देखा नहीं यार, फास्ट बार देख रहा है सामने से, मैं से मतलब हम लोग रोड पे देख रहा था, अभी मतलब सामने से देख रहा है ये भाई। और गाइस देखो यहाँ पे कावासाकी निंजा का लाइन अप देखो, कितना मस्त लाइन अप है यहाँ पे। और यहाँ पे सब मॉडल है बाइक का, सब मॉडल है यहाँ पे, एक एक करके सब मॉडल है। और मैं आप लोगों को एक एक करके नाम सब बताऊंगा, ठीक है। और यहाँ पे देखो एक्सप्रेस फूड प्लेज़ा। तो अगर यहाँ पे आप लोगों को आना है ना, तो मुझे कमेंट करके बोलना इस वीडियो पे, और वीडियो पे बहुत सारा प्यार देना, बहुत सारा, ठीक है। इस भाई को बहुत सारा प्यार देना। देखो यहाँ पे R15 का देखो, मॉडिफाई देखो, सब मतलब बाइक है यहाँ पर ना, सब तगड़ा तगड़ा बाइक है यहाँ पे, ठीक है। देखो कावासाकी लाइन है देखो, कितना मस्त। और देखो 650 सब मतलब मॉडल है यहाँ पे। और 90 भी है यहाँ पे, Z90 है, और 1000 है, सब कुछ है। और देखो सब बाइकर बॉय देखो यहाँ पे खड़े। और गाइस एक के लिए तो भीड़ मतलब बहुत सारा भीड़ है यहाँ पे, तो वो मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ, ठीक है। वो आप सब देखने के रेडी हो जाओ, तो दिखाने वाला हूँ मैं वो बाइक। यहाँ पे मतलब एक नंबर बाइक है वो उसका सब प्राइस सबसे अलग है। सो गाइस देखो यहाँ पे कावासाकी निंजा H2 गाइस। और क्या दिखना है आप लोगों को बोलो, और क्या दिखना है, तो भाई कि इस भाई के चैनल को सब्सक्राइब करना तो गाइस बनता है। और देखो यहाँ पे व्यूअर्स देखो कितना यार, देख सकते हो ये बाइक में मतलब लाइन लग गई यहाँ पे, ठीक है। मस्त लुक है यहाँ पे, एक लोग है भाई सबका। तो लाइन अप देखो भाई कैसे लाइन अप मेंटेन किया है यहाँ पे सबका, और एक एक करके लाइन अप है, बहुत ही अच्छे लाइन अप मिलेगा आप लोगों को। जो मेलियन है टायर से, इसका देख सकते हैं यहाँ पे मेलियन टायर है, और बहुत ही मतलब ये फ्लेक्सिबल है यहाँ पे। सोनी भाई बोल तुझे कैसे लग रहा है यहाँ पे, बोल भाई। बहुत मस्त लग रहा है, तो भी इसी बात पे सब लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो। हाँ भाई, रोनी भाई ने बोल दिया तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना तो भाई तो बनता है भाई यहाँ पे, ठीक है। और मतलब अभी तो लाइनअप ज़्यादा खत्म हो गया, अभी तो नहीं है उतना लाइनअप, देखते हो भाई। वहाँ पे तो मतलब जो H2 अच्छा ना, मतलब उसका लाइन लग गया यहाँ पे, ठीक है। वहाँ पे मतलब व्यू पूरा जम क्या बोलो, पूरा जम गया है वहाँ पे उसका व्यू, आप देख सकते हैं वहाँ पे। वो एक ही है यहाँ पे, और वो फास्ट बार आया है यहाँ पे, देख सकते पूरा एक्सपीरियंस देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। ऐसा मतलब ब्लॉगिंग बाइक है, सब ब्लॉगर बाइक है यहाँ पे। और H2 तो ज़्यादा नहीं, एक ही है सिर्फ यहाँ पे, एक ही है। और उसका मतलब भीड़ लग गया, पूरा भीड़ लग गया यहाँ पे, एक ही है, ठीक है। जो H2 आया है, H2 का लुक ही मतलब पूरा सेक्सी लुक लग रहा है, क्या बोलूँ मैं आप लोगों को, पूरा सेक्सी लग रहा है ऐसे। और तो मतलब मचा दिया भाई, तबाही मचा दिया है, इतना सेक्सी लुक लग रहा है ना वहाँ पे। ABS मतलब बहुत ही अच्छा है। तो ABS का आप लोगों को पता है, ABS का अबाउट ABS मतलब जो बाइक का जो टायर है ना, तो टायर मतलब ज़्यादा स्लिप नहीं करता, मतलब बहुत ही अच्छे से पकड़ लेता है इतना। तो ABS का मतलब ये एग्जॉस्ट का साउंड निकल रहा है भैया। सो गाइस आप लोगों को अगर यहाँ पे आना हो ना, तो मुझे कमेंट करके बोलना, नहीं आना तो पड़ेगा गाइस। यहाँ पे इतना सारा निंजा है ना, और कहाँ पे भी नहीं मिलेगा आप लोगों को। यहाँ पे आप लोग समझ सकते हो, आप लोगों के मतलब सिटी पे ही है यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे भी है, देख सकते हो आप। यहाँ पे जो वेस्ट बंगाल भी किसी से कम नहीं है, ठीक है भाई। वेस्ट बंगाल का बाइकर भी किसी से कम नहीं है, तो यहाँ पे भी आ चुका है हम लोग। अभी साउंड मारेगा H2 का साउंड सुने एग्जॉस्ट का।
यहाँ पे फ़ोटो खींचा रहा है। और ये भाई का बाइक नहीं, तो भाई दूसरी बाइक से आए हैं, क्योंकि भाई का मतलब जो फ़ैन है ना, तो H2 का फ़ैन है भाई, तो इसलिए फ़ोटो खींच रहा है। देखो कैसे कैसे स्टेप कर रहा है, देखो। अभी बावल होने वाला है यहाँ पे गाइस, साउंड का बावल, ठीक है। तो जितना साउंड आपने मतलब JBL पे भी नहीं हुआ, तो उतना साउंड अभी होने वाला है यहाँ पे। सब बाइक का लाइनअप लगने लग गई यहाँ पे, ठीक है। आगे बावल हो चुका है, बावल लगने वाला है कुछ देर के लिए। वहाँ पे देखो भाई क्या कर रहा है, मस्त मस्त साउंड निकल रहा है वहाँ से। चले जाने वाला है। सो गाइस मैं पूरा गेट के सामने आ गया और अभी यहाँ से ही जाएगा सब, ठीक है। सो मैं आप लोगों को पूरा दिखाने वाला हूँ व्यू, और आप सब गाइस इस वीडियो को एक लाइक कर देना, ठीक है। देखो टेनर चलेगा, टेनर, ठीक है। सो एक एक करके सब जाएगा, अभी एक एक करके सब जाएगा और पूरा ये अभी खाली हो जाएगा। तो इन लोगों के जाने के बाद मैं भी यहाँ से चला जाऊँगा। तो देखो सब जा रहा है एक एक करके। सो मैं आप लोगों का भी दिखाने वाला हूँ सबसे हाई प्राइस निंजा कावासाकी के सबसे हाई प्राइस बाइक, तो वो है H2। और H2 तो मतलब हमारे लिए है, तो सबसे प्राइस है H2R का 80 लाख भाई, 80 लाख हमारे तो सबसे ज़्यादा है। मतलब हम लोग को अगर बेच दोगे ना, तो इतना कोई पैसे नहीं मिलेगा आप लोगों को, इतना भी पैसा नहीं मिलेगा भाई। H2 आ जा भाई, H2 आ जा। कब से खड़ा हो भाई, तेरा तुझे देखने के लिए भाई इतना सारा व्यूअर्स खड़ा है यहाँ पे। देखो H2 को देखने के लिए इतना सारा व्यूअर्स है यहाँ पे। देखो भाई H2 का व्यूअर्स देखो भाई। तो भाई निंजा भाई चला गया निंजा लेके, ठीक है भाई। H2 आ जाना भाई, रुका भी यहाँ पे। ओ भाई देखो H2 गया, देखो H2। ओ यार लुक देखो यहाँ पे। चलो सब तो चले गए, अभी हम लोगों को जाना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी चलो हम लोग भी निकलते हैं यहाँ पे। वनी भाई आ जाओ, वनी आ जा। तो चलो हमारा बाइक ले लेते हैं यहाँ से, ठीक है। बाइक लेकर फिर निकल जाते हैं यहाँ से। तो आज ये ब्लॉग यही तक रहा, फिर मिलते हैं अगले ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, टाटा। तो इस ब्लॉग को बहुत सा प्यार करना, खाते पीते रहना। मिलते हैं अगले ब्लॉग में, टाटा।